ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸਹਿਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਪੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਪੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋਏ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਟੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈਆ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈਆ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਪਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖਿਆ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਐ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭ ਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਯਾਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਂ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਇਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਬਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸ਼ਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਝੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓਂ ਪਰਗੁੜ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਇੱਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦੇ ਆਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝਿਆ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੀਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਮਜ਼ੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੀਤਾ ਹੋਏ ਕੀਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੀਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਇੱਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਓ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਯੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਪਕਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਅਲੇ ਵਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਚ ਮਲ ਭਖ ਕਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਗਮ ਅਗਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਬਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤੇ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਤਿਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾਓ ਵਿਣ ਨਾਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋ ਥਾਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀ ਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਬੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇਹ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕਾ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਉ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਉ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੇ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਹੋ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉਂ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਜ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪਾ ਜਾਣਾ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਇੱਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੀਤੇ ਬਿਲਲਾਹ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਆ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੱਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤੇ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣਾ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕਿਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋ ਦਾ ਪਾਰ, ਕਿਤੇ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕਿਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕਿਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁਕਰ ਪਾਹੇ, ਕਿਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕਿਤੇ ਦੁਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੇ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵੈ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲਾ ਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਅਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰੇ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੀਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕਿਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹ, ਕਿਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹ, ਇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਤੇਹ, ਦਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਆ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਅਸੰਖਾ, ਕਿਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕਿਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕਿਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੁਨੋ ਪਾਉਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਾ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ, ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ, ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ, ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ, ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ, ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ, ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਜਾਲੇ, ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ, ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ, ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ, ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ, ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤਾਰੇ, ਸੇਹੀ ਤੁਧਨੋਂ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ, ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ, ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿਤ ਨਾ ਆਵਨ, ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ, ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ, ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ, ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨਾ ਜਾਸੀ, ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ, ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ, ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ, ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ, ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ, ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ, ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ, ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਤ ਝੋਲੀ, ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ, ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ, ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ, ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ, ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ, ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ, ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾਕੀ, ਨਿਧ ਸਿਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ, ਸੰਜੋਗ ਵਿਯੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ, ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ, ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ, ਜਿਵ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ, ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ, ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵੈ, ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼, ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ, ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ, ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ, ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼, ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼,
एक दू जी भाव लख हो है, लख हो है लख वीस, लख लख गेड़ा आखिया है, एक नाम जगदीश, ए तो राहे पत पवड़िया चढ़िया होए कीस, सुन गल्ला आ कासकी कीटा आ ईरीस, नानक नदी पाई है कूड़ी कूड़ा ठीस, आखण जोर चुपै नह जोर, जोर न मंगण देण न जोर, जोर न जीवन मरण नह जोर, जोर न राजमाल मन सोर, जोर न सुरती ज्ञान विचार, जोर न जुगति छुटै संसार, जिस हथ जोर कर वेखै सोए, नानक उत्तम नीच न कोए, राती रुती थिती वार, पवन पानी अग्नि पाताल, तिस विच धरती ताप रखी धर्मसाल, तिस विच जीए जुगत के रंग, तिनके नाम अनेक अनंत, करमी करमी होए विचार, सचा आप सचा दरबार, तितै सोन पंच परवान, नदरी करम पवै नीसान, कच पकाई उथै पाए, नानक गया जा पै जाए, धर्म खंड का यो धर्म, ज्ञान खंड का अख हो कर्म, केते पवन पाणी वै संतर, केते कान महेश, केते बरमे काड़त कड़िया है, रूप रंग के वेस, केतिया कर्म भूमि मेर केते, केते तू उपदेश, केते इंद चंद सूर केते, केते मंडल देश, केते सिद्ध बुद्ध नाथ केते, केते देवी वेश, केते देव दानव मोन केते, केते रतन समुंद, केतिया खाणी केतिया बाणी, केते पात नरिंद, केतिया सुरती सेवक केते, नानक अंत ना अंत, ज्ञान खंड में ज्ञान प्रचंड, तिथै नाद विनोद कोट आनंद, सर्म खंड की बाणी रूप, तिथै घड़त घड़िया बहुत अनूप, ताकिया गल्ला कथिया न जाहे, जे को कहे पिछै पछताए, तिथै घड़िया सुरत मत मन बुद्ध, तिथै घड़िया सुरां सदा की सुध, कर्म खंड की बाणी जोर, तिथै होर ना कोई होर, तिथै जोध महाबल सूर, तिन मैं राम रहया भरपूर, तिथै सीतो सीता मैं ममा, ताके रूप न कथने जाहे, ना ओहे मरह न ठागे जाहे, जिनकै राम वसै मन माहे, तिथै भक्त वसै के लो, करै आनंदो सच्चा मन सोए, सच खंड वसै निरंकार, कर कर वेखै नदर निहाल, तिथै खंड मंडल वर भंड, जे को कथै ता अंत ना अंत, तिथै लो अलो आकार, जिव जिव हुक्म तिवै तिवकार, वेखै विकसै कर विचार, नानक कथना करड़ा सार, जात पहारा धीर सुनियार, अहरण मत वेद हथियार, पाओ खला अग्नि तपताओ, भांडा पाओ अमृतो तिताल, घड़िया शब्द सच्ची टकसाल, जिनको नदर कर्म तिनकार, नानक नदरी नदर निहाल, सलोक पवन गुरु पाणी पिता, माता तरत महत, दिवस रात दोए दाई दाया, खेलै सकल जगत, चंगे आइया बुरे आइया, वाचै धर्म दूर, करमी आपो अपनी, के नेड़ै के दूर, जिनी नाम ते आया, गए मसक्कत काल, नानक ते मुख उजले, केती छुट्टी नाल, जिनी नाम ते आया, गए मसक्कत काल, नानक ते मुख उजले, केती छुट्टी नाल, वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभम गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक होसे भी सच सोचे सोच न होवई जे सोची लखवार चुपै चुप न होवई जे लाए रहा लवतार भुखिया भुख न उतरी जे बन्ना पुरिया पार सह स्याण पालक होहे ता इक न चले नाल किव सचियारा होइए किव कूड़े तुटे पाल हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया ऐसी माधो खिंचतनी मूलालन स्यों पीत बनी मूलालन स्यों पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना झूठे
ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी सुरेन मन माहे बसत है दिन सुरेन मन माहे बसत है तू कर कृपा प्रभ अपनी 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 तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी बल जाऊं श्याम सुंदर को बल बल जाऊं श्याम सुंदर को अकत कथा जाकी बात सुनी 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 तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी तोरी ना टूटे छोरी ना छूटे ऐसी माधो खिंच तनी मुलालन स्यो पीत बनी मुलालन स्यो पीत बनी मोहे करो कृपा ठाकुर अपनी मोहे करो कृपा ठाकुर अपनी मोहे करो कृपा ठाकुर अपनी
कृपा ठाकुर अपनी, तोरी न टूटे छोरी न छूटे ऐसी माधो हिंज तनी। मुलालन स्यों की ध्वनी, मुलालन स्यों की ध्वनी, तोरी न टूटे छोरी न छूटे ऐसी माधो हिंज तनी। लालन स्यों गीत बनी, मुलालन स्यों गीत बनी, मुलालन स्यों गीत बनी। मन अपने पे बुरा मिटाना, मन अपने पे बुरा मिटाना, मन अपने पे बुरा मिटाना, मन अपने पे बुरा लाहौर शहर उसमें बसने वाला एक वैद्य, ऐतिहासिक घटना है, लाहौर शहर उसमें बसने वाला एक वैद्य डॉक्टर बहुत नाम है उसका। लिखा है कि संसार में
ऐसा कोई पदार्थ नहीं, कोई सुख ऐसा नहीं जो उसके पास नहीं। घर वाली कहना मानने वाली, घर में कोई क्लेश नहीं, बच्चे भी बड़े लायक हैं, डॉक्टर है, वैद्य है, लोग सत्कार करते हैं, अगर कहीं जाता है तो लोग उठ के खड़े हो जाते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सब कुछ है जो एक आदमी के पास हो सकता है, हर सुख है, पर फिर भी मन को शांति नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो किसी ने रास्ता बताया वो अपनाया, खालीपन लगता है, कुछ शांति नहीं है मन को, सब कुछ होते हुए भी। जो जिसने बताया वो किया, विधियां अपनाई, पर मन शांत नहीं हो रहा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक मित्र मिला जो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का सिख है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसे अपने दिल का हाल बताया कि सब कुछ है मेरे पास, संसार में जो हो सकता है किसी के पास, फिर भी मन उदास है, शांति नहीं है मन में, कारण क्या है? वो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का सिख कहने लगा, मैं तो नहीं बता सकता, पर मेरे गुरु बता सकते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर तुझे अपने सवाल का जवाब चाहिए तो चल गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के पास, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये वैद्य चल पड़ा, प्रोग्राम बनाया और चल पड़ा, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के दर्शन किए, मन को शांति मिली, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। माथा टेका, हाथ जोड़कर खड़ा हो गया, अपने मन की सारी व्यथा बताई कि पाशाह मेरे पास सब कुछ है, पर मन शांत नहीं, खालीपन सा लगता है, उदासी सी लगती है। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने लगे, मन अशांत होने का, सब कुछ होने के बाद एक ही कारण होता है, एक ही कारण, ये सारा ज्ञान हमारे लिए है साथ संगत, ध्यान से गुरु मेहर करे, ध्यान से सुनिएगा। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने यहां वचन किए, जब तक किसी के लिए बुरा सोचेंगे मन शांत नहीं हो सकता, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो गंभीर हो गया, चुप हो गया, वो बैद कहने लगा, मैंने किसी का बुरा नहीं किया, मैंने कभी किसी का बुरा नहीं किया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने सवाल किया, क्या कुछ और भी करते हो मन को शांत करने के लिए? कहने लगा, हाँ, अष्टांग योग करता हूं, उसमें मैंने सिद्धि प्राप्त की है। अष्टांग योग, एक ऋषि हुए पतंजलि ऋषि, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जिन्होंने इस योग को क्रिएट किया था, जिन्होंने इस योग को खोजा था। इस योग में जाते ही आदमी शून्य में चला जाता है जो ये योग सीख ले, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो गुरु गोविंद सिंह ने पूछा कि तूने अष्टांग योग को सिद्ध किया है तो इसमें क्या होता है, तुझे क्या अनुभव हुआ इसमें? कहने लगा, जब मैं योग साधना करता हूं तो समाधि में लीन हो जाता हूं, समाधि में जब तक लीन रहता हूं तब तक तो मन शांत है, और जैसे समाधि से उठा मन फिर वैसा का वैसा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसका लाभ है इस योग का, पर तब तक जब तक समाधि में लीन है। यहां पर गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने वचन किए साथ संगत जी, कहने लगे, पहाड़ों में 5,000 सालों से सिद्ध बैठे हैं, 5,000 उम्र है जिनकी, श्वास चढ़ाकर बैठे हैं, संतोखा ऋषि लाखों साल तक, युगों तक धरती में दबा रहा श्वास ऊपर चढ़ाकर, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इस योग में जब तक साधना में है समाधि में तब तक शांति है, क्योंकि सुन हो गया, ब्लैंक हो गया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कोई फुरना नहीं रहता, पर जैसे ही समाधि खुली फिर वही दुनिया वही ख्याल, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो वैद्य कहने लगा, इसलिए तो आपके पास आया हूं, समाधि में होने के बावजूद भी मन को चैन नहीं है। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने फिर से वही सवाल दोहराया, किसी का बुरा तो नहीं किया, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वैद्य कहने लगा, नहीं, मैंने किसी का बुरा नहीं किया। यहां पर गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने ज्ञान दिया कि एक इंसान दूसरे इंसान के 5 तरह से हानि कर सकता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
पांच तरह से हानि कर सकता है जिसका हमें ज्ञान भी नहीं। पांच तरह से, एक बौद्धिक तल पर, मांत्रिक तल पर, बौद्धिक मांत्रिक शारीरिक, पांच तरह के लिखे हुए हैं, मानसिक मांत्रिक बौद्धिक वाचक शारीरिक। इसको ध्यान से समझेगा। मानसिक, किसी के बारे में बुरा सोचते रहना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, चाहे हाथ से नहीं कर रहा पर सोच रहा है किसी के बारे में बुरा। कहते हैं ये भी जब तक ये है मन में, किसी का बुरा हो जाए किसी का भी, तब तक मन शांत नहीं हो सकता, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दूसरा मांत्रिक, किसी मंत्र की सिद्धि कर ली, अब उस मंत्र की सहायता से किसी ने किसी का बुरा कर रहा है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये हो गई मांत्रिक, किसी के बारे का बुरा करना किसी का। तीसरा बौद्धिक, बौद्धिक तल पर आज के जमाने में सबसे ज्यादा बुराई होती है। बौद्धिक किसे कहते हैं? ज्ञान हो गया, अब ज्ञान से दूसरों की बुराई करना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐसी किताबें लिखना, ऐसे वचन निकालने मुंह से, आजकल तो मीडिया हर एक के पास है, कुछ भी बोल के डाल दे, लोगों को भटका देना। बौद्धिक तल पर इंटेलेक्चुअल है पर उसका काम क्या है? लोगों को भटकाना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसमें खुशी मिलती है उसे, उसे कौन? हम, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज समझा रहे हैं कि बौद्धिक तल पर किसी का बुरा करना, पांच तरह के बुरा कर सकते हैं एक आदमी दूसरे का, मानसिक मांत्रिक बौद्धिक वाचक बोलकर, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। किसी को हर्ट कर ऐसे लफ्ज बोलने किसी का दिल दुख जाए, किसी का बुरा हो गया। और शारीरिक, हाथ उठाना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने यहां वचन किए, जब तक ये पांच तरह में से एक भी बुरा हो रहा है किसी से, ध्यान देना साथ संगत जी, ये हमारे लिए बहुत विशेष है आज। अगर हम हाथ से बुरा नहीं करते, मन से तो सोचते ही हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मानो ये चारों हम नहीं करते हैं, वाचक भी नहीं करते हैं, बौद्धिक भी नहीं करते, मांत्रिक भी नहीं करते, शारीरिक भी नहीं करते, मानसिक तो हर कोई करता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वाचक भी हर कोई करता है, बोलकर तो करता ही है, मानसिक तो हर कोई करता है। मानसिक, अगर हम किसी का बुरा सोचते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वाणी कहती है, जब तारे को बैरी मीत, तब लग नहीं चल नाही चेत, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरा चित एकाग्र चित हो ही नहीं सकेगा जब तक तेरे मन में कोई मित्र है कोई शत्रु है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। यहां पर वैद्य ने सवाल किया, पाछा ठीक है, मानता हूं मैंने शरीर तल पर किसी का बुरा नहीं किया, मांत्रिक तल पर नहीं किया, बौद्धिक तल पर नहीं किया, हो सकता है मानसिक तल पर किया, और मैं सोचता हूं किसी का बुरा, अब इससे छुटकारा कैसे पाऊं? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कहा कि इसी में ही दवाई है, जो बात है इसी में ही है। नाम जप कर, नाम जप जप कर इन पांचों पर काबू पाया जा सकता है, पांचों तरह की सोच पर, ध्यान देना साथ संगत। हमें बीमारी का पता चल गया, अभी यहां पर दवाई बता रहे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज, कहते हैं नाम जब जपेंगे, नाम जप जप कर ये मानसिक संतुलन ठीक हो जाता है, किसी का बुरा सोचना मन बंद कर देता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसके बाद जब ये पांचों तरह के बुराई हमारे अंदर से निकल जाती है किसी के प्रति, उसके बाद जब नाम जपा जाता है तो मन शांत हो जाता है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बात को ध्यान से पकड़ना, अगर पकड़ में ना आई तो एक बार वापिस दास बता दे, पहले नाम जपेंगे तो ये पांचों बुराई हमारे अंदर से निकलेंगी, पांच तरह के जो हम हिंसा करते हैं, पांच तरह की हिंसा है ये, पांचों तरह की हिंसा नाम जपने से हमारे अंदर से खत्म हो जाएगी, और जिस दिन ये खत्म हुई उसके बाद जब नाम जपा मन शांत हो जाएगा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। देखिए सात संगत जी, गुरु ने कृपा की, हमें इस रास्ते पे चलाया है, इसे कहते परमार्थ का रास्ता, जहां पे हम बैठे हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुनियावी रास्ता जहां खत्म होता है, परमार्थ का शुरू होता है। ये बातें दास इसलिए बता रहे हैं, अभी आगे चल के हमारे आगे ये सब आएंगी, ये बातें, ये एक एक पड़ाव है जो हमें तंग करेगा, हमें ज्ञान होना चाहिए इसे पार कैसे पाना है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जिन लोगों को शौक है परमार्थ के राह पे आगे बढ़ने का, उनके लिए बातें अनमोल है, अनमोल।
फिर सवाल मन में नहीं उठेगा, पहले ज्ञान होगा, सवाल का जवाब सामने होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये वाणी की पंक्तियां जो पढ़ रहे हैं, मन अपने थे बुरा मिटाना, अपने मन से बुराई निकाल दे, हर एक किसी के लिए भी मन में बुराई मत रख, पेख है सगल सृष्ट साजना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सब अपने लगे कोई भी पराया ना लगे, बुराई निकल जाए मन से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पांच तरह की हिंसाओं में सबसे श्रेष्ठ है मानसिक हिंसा, क्योंकि आदमी को पता भी नहीं चलता कब कर बैठा। वो वैद्य कहता है मैंने कभी किसी का बुरा किया ही नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम भी सोचते हमने किसी का बुरा नहीं किया, पर अगर ध्यान से वाचेंगे मन ही मन में कितनों का बुरा कर जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इससे दुनियावी तल पे कोई फर्क नहीं पड़ता, पर जो परमार्थ के रास्ते में आगे बढ़ते हैं ना, नाम सिमरन में मन नहीं लगता। हम अक्सर सवाल पूछते हैं मन नहीं लगता, ये सारी बातें हैं, ये कड़ियां हैं, एक एक पे काबू करते जाएंगे मन लगता जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अब नोट कीजिए, जब किसी से झगड़ा हुआ हो, मन कल्पना क्लेश में हो, मन नहीं लगता सिमरन में। मन कब लगता है? जब मन शांत हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर मन में किसी की बुराई चल रही है कि फलाने का बुरा हो जाए, फलाने का बुरा करना है, फलाने का ऐसा हो जाए, मन नहीं जुड़ेगा नाम में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मन अपने ते बुरा बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। यहाँ पर गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने उसे ज्ञान की एक और बात कही थी। कहने लगे नाम जप जप कर ये पांच तरह की हिंसा तेरे मन से खत्म हो जाएगी। उसके बाद जब तू नाम जपेगा, नाम जपने के बाद हृदय से कहेगा नानक नाम चढ़ दी कला तेरे बाणे सरबत दा भला सबका भला। कहते थे जब तू भीतर से कहेगा तेरा मन शांत हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मैं कई बार सोचता हूँ सच में धन गुरु नानक। कितनी कमाल की अरदास बनाई है कि अगर समझो अरदास करके कोई आदमी, कोई मूर्ख है समझो, कोई कलेश में तप, किसी से परेशान है, किसी से दुश्मनी है, यहाँ पे खड़ा होकर अरदास करे कि उसका बुरा हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि सामने वाला रोड पे आ जाए, ये हो जाए वो हो जाए, ऐसे लोग होते हैं सच में होते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरे पास आए हैं एक दो बार तो, कि ऐसा कोई नाम बताओ जिससे सामने वाला रोड पे आ जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सुना तो था मैंने, देख भी लिया ऐसे लोग। अरदास कितनी कमाल की है, कोई खड़ा रह के यहाँ पे अरदास करे गुरु के आगे कि इसका बुरा हो जाए उसका बुरा हो जाए, और फिर आखिर में क्या कहेगा नानक नाम चढ़ दी कला तेरे बाणे सबका भला हो जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सब में वो भी आ गया जिसका बुरा बोला है। ये अरदास ऐसी है कि सबका भला ही करेगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सतगुरु सबना दा भला मनाइंदा तिसदा बुरा क्यों होए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
डॉक्टर के पास जाओ, कहो शुगर है, कंट्रोल में नहीं आ रही, तो क्या कहेगा? कहीं मीठा तो नहीं खाते? बिहार से बोलिए दान गुरु नानक, मीठा खाना छोड़ो, शुगर कंट्रोल में आ जाएगी। गुरु के पास जाकर कहो कि दुख दूर नहीं हो रहे, गुरु के पास जाके कहो कि दुख दूर नहीं हो रही। गुरु पूछेगा कहीं दूसरों को दुखी तो नहीं करता? बिहार से बोलिए दान गुरु नानक, जब तक तू दूसरों को दुखी कर रहा है तेरे दुख कंट्रोल में नहीं आ सकते। बिहार से बोलिए दान गुरु नानक। सिंपल सी बात है साथ साथ, कल भी यही था ना, जो बोएंगे वो काटेंगे। ऐसा कैसे हो सकता है कि तुम दूसरे का बुरा सोचो और वो तुम्हारा बुरा ना सोचे? प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। हमने 2 साल पहले यह प्रकरण लिया था, पर का बुरा ना रखो चीत, तुमको दुख नहीं भाई मीत, जिसमें ये बड़े सारे प्रमाण दिए थे मैंने। ये प्रकरण निकाल के सुन लेना, पर का बुरा ना रखो चीत, इसमें पूरा डिटेल में यह बताया गया था सिद्ध करके, वाणी के आधार पर भी और दुनियावी प्रमाण भी, कि जब हम किसी के बारे में बुरा सोचते हैं, किसी के भी बारे में, ऑटोमेटिकली वो भी हमारे बारे में बुरा सोचता है। ये कुदरत का नियम है। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। ऐसा नहीं हो सकता कि आप उसके बारे में बुरा सोचो और वो आपके बारे में अच्छा सोचे, वो केवल एक संत कर सकता है, आम आदमी नहीं। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक, दान गुरु नानक। उसमें एक दृष्टांत छोटा सा बता के दास आगे बढ़ता है। ये प्रैक्टिकल करके देखा गया इस बात को समझने के लिए कि सच में ऐसा होता है। क्लास में गए, क्लास में सब बच्चों से कहा एक कागज फाड़ो अपनी किताब में से और उस बच्चे का नाम लिखो जो तुम्हें पसंद नहीं। सब बच्चों ने नाम लिखा और जब उन कागजों को खोला गया तो अगर राजू ने संदीप लिखा था तो संदीप ने भी राजू लिखा था। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। एक एक कागज को खोला गया, मैच किया गया, जिसने जिसके बारे में बुरा सोचा उसने उसका नाम लिखा। एक लड़के ने किसी का नाम नहीं लिखा था कि मुझे सब पसंद है कोई बुरा नहीं, उसका नाम भी किसी ने नहीं लिखा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वाणी कहती है पर का बुरा ना रखो चीत, तुमको दुख नहीं भाई मित, तुम्हें कभी दुख नहीं होगा अगर तुम किसी का बुरा नहीं सोचोगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर हम दुखी हैं इसका मतलब बुरा सोचते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु रामदास जी क्या कहते हैं, श्रवण कीजिए। पराया छिद्र अटकले, पराया छिद्र अटकले, अपना अहंकार वधावे, अपना अहंकार वधावे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु रामदास जी समझाते हैं पराया छिद्र अटकल है। अगर तू दूसरों को गुनाहों को देखेगा, हमारी जो आदत है दूसरों के गुनाह गिनते रहते हैं बैठ के, ये ऐसा है, वो ऐसा है, वो ऐसा है। गुरु रामदास जी कहते हैं जब तक तू ये करेगा, दूसरों के गुनाह देखेगा, पराया छिद्र, दूसरे का छेक देखकर उसमें अटक जाएगा कि ये गुनेगार है, उसके अवगुण गिनेगा, कहते हैं तेरे अवगुण खत्म हो जाएंगे। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। तेरे गुण खत्म हो जाएंगे, जो तेरे भीतर गुण है वो गुण खत्म हो जाएंगे, तुझमें अहंकार भर जाएगा और वही अवगुण जो तू दूसरों में देख रहा है कल तेरे में आ जाएंगे। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। ध्यान से समझिए बात को, सारे अवगुणों की जड़ क्या है? अहंकार। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। अहंकार में आदमी को दूसरे के अवगुण दिखते हैं, अपने नहीं। गुरु रामदास जी कह रहे हैं पराया छिद्र अटकल है, अपना अहंकार वधावे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। महापुरुष वचन किया करते थे, हमारी अवस्था उस गंदी मक्खी की तरह है जो सारा शरीर स्वस्थ है उस पर ध्यान नहीं देती, जहां पे जख्म है वहां जाके बैठ जाती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक आदमी में 1000 गुण हो पर एक अवगुण है उसे पकड़कर बैठ जाएंगे, हमारी मन स्थिति वैसी हो चुकी है। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। पर अब गुरु की हजूरी में आके बैठे गुरु नानक के चरणों में, यहाँ पर मन स्थिति बदलनी चाहिए। गुरु को अरदास करो, पाछा मेरे हृदय से बुराई निकाल दे, तू निकाल दे। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक।
धन गुरु नानक। मन अपने ते बुरा मिटाना, बुरा दुश्मन पता ही नहीं कौन है। आइए दो पंक्तियां पढ़ ले। मन अपने ते बुरा रस होगा इस अवस्था में। यह अवस्था पाई थी ना भाई कन्हैया जी ने। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज से कहते हैं, मैंने किसी दुश्मन को पानी नहीं पिलाया, मैंने तो आपको पानी पिलाया है। आप मांगते हो मैं आपको पिला देता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। दुश्मन दिखाई नहीं देता, हर एक में गुरु दिखाई दे रहा है, हर एक में। दुश्मन से भी, दुश्मन में भी गुरु देख रहे हैं। यहाँ पर दोस्त में भी दिखाई नहीं देता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हमारी हालत देखो, कब पाएंगे। महापुरुष वचन करते थे, बुराई ऐसी चीज है जब हम किसी के बारे में बुरा सोचते हैं ना, उसका बुरा हो ना हो, तुम्हारा अपने पहले हो जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जैसे माचिस का उदाहरण देते थे, माचिस की तीली दूसरे को जलाने के लिए जलती है। मोमबत्ती वो जला पाए या ना जला पाए, खुद तो जल गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कोई आदमी किसी पे कीचड़ फेंकता है, उस पर कीचड़ पड़े ना पड़े, उसके हाथ तो कीचड़ से भर गए फेंकने वाले के। जब हम किसी का बुरा सोचते हैं मन में, उसका बुरा हो ना हो, हमारा बुरा तो हो ही गया। क्यों? वाणी कहती है, अगर तू बुरा सोचेगा तो दुखी होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अगर नहीं सोचेगा दुखी नहीं होगा। हम जब किसी का बुरा सोचते हैं, अपने आप को दुखी तो पहले कर ही लेते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक बड़ी प्यारी ऐतिहासिक घटना है इस्लाम की, इस्लाम धर्म की घटना है, बड़े ही कमाल की है ये घटना। युद्ध चल रहा है खैबर में, यहूदियों और हजरत अली युद्ध कर रहे हैं, यहूदियों में और मुसलमानों में युद्ध चालू है खैबर की धरती पर। हजरत अली खुद युद्ध कर रहे हैं, एक यहूदी से उनकी तलवारबाजी चल रही है, युद्ध चल रहा है। हजरत अली ने उसकी तलवार गिरा दी हाथ से और उसको भी धरती पर गिरा दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और जैसे तलवार से उसका कत्ल करने लगे, उस यहूदी ने हजरत अली के मुंह पर थूक दिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ध्यान से समझना बात को, हजरत अली ने उसे हरा दिया। जैसे ही मारने लगे, तलवार भी उसकी गिरा दी, उसे भी धरती पर गिरा दिया। अब आखिरी वार करना था उसे खत्म करने के लिए, तो उस यहूदी ने हजरत अली के मुंह पर थूक दिया। और जब थूक दिया, हजरत अली रुक गए, तलवार नहीं चलाई, पीछे हट गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। वो यहूदी बड़ा हैरान हुआ कि ये क्या बात हुई भाई, मारते मारते रुक गए, उल्टा मैंने थूका है,
गुस्से में तो मार देना चाहिए था, प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। उसने सवाल किया हजरत अली से, तलवार क्यों नहीं चलाई? कहने लगे इसलिए नहीं चलाई तूने थूक दिया मुंह पर। तो वो कहने लगा हाँ ठीक है थूक दिया मैंने, इसलिए थूका के एक ही बार में खत्म कर दो गुस्सा आ जाए आपको, प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। मुझे ज्यादा तड़पना ना पड़े, एक ही आप गुस्सा आ जाएगा क्रोध में जोर से वार करोगे मेरी मृत्यु हो जाएगी, मरना तो था ही। हजरत अली कहने लगे इसीलिए मैं पीछे हट गया क्योंकि मुझे क्रोध आ गया, प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। बात की गहराई को पकड़ना, जिसके मन में किसी के बारे में बुरा नहीं होता उनके विचार देखो कहां पहुंचते हैं, क्या अवस्था है। हजरत अली कहने लगे मैं पीछे इसलिए हट गया क्योंकि मुझे क्रोध आ गया। फिर हैरान हुआ यहूदी, कहने लगा क्रोध आ गया तो मार देना था ना, मारा क्यों नहीं? हजरत अली कहने लगे इसलिए नहीं मारा क्योंकि मैं तुझे यहां पर खत्म करने इसके लिए नहीं आया कि तू मेरा दुश्मन है, मैं यहां पर तुझे इसलिए मारने नहीं आया हूं कि तेरा मेरे से कोई जाति बैर है, तू जुल्मी है, जुल्मी की तरफ से आया है, जुल्मी का साथ दे रहा है इसलिए तुझे मारना पड़ रहा है। पर अब मुझे क्रोध आ गया, जब तूने मेरे मुंह पर थूका मुझे क्रोध आ गया, अब मैं तेरी हत्या कर देता तो ये पाप होता। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक, मैं अल्लाह को क्या मुंह दिखाता, क्रोध में मार नहीं सकता मैं तुझे, शांत होकर मार सकता हूँ। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक, धन गुरु नानक। युद्ध में भी मारने वाले के प्रति भी द्वेष भाव नहीं है, उसकी बुराई नहीं है मन में, कत्ल कर रहे हैं पर उसके बारे में बुरा नहीं सोच रहे। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। और धन धन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज, प्यार से बोलिए धन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज। ये मिसाल सारी दुनिया में नहीं मिलती। दर्शन करते हो आप हजूर साहब जाकर, तीर पर सोना लगा हुआ है, सोना लगा हुआ है तीर पर, हर तीर पर सोना लगा होता था गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के। उनसे पूछा गया क्यों लगाते हो इतना सोना, कहने लगे ताकि अगर सामने वाला मर जाए तो ये सोना उसके दफन कफन के काम आ जाए, और अगर जख्मी हो जाए तो उसके इलाज के लिए सोना काम आ जाए जिसे मार रहे हैं। तो कहा कि वो तो दुश्मन है जिसे मार रहे हैं, उसके बारे में क्यों सोचे? गुरु गोविंद सिंह जी कहने लगे मेरा कोई दुश्मन नहीं, हमारा कोई दुश्मन नहीं, किसी से जाति बैर नहीं, सामने वाला जुल्मी की तरफ से आ रहा है इसलिए मारना पड़ रहा है, मजबूरी है, हम नहीं मारना चाहते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। इसलिए तीर पर सोना लगाते हैं, अगर जख्मी हो जाए तो उसको वो अपनी दवा दारू कर ले, अपना इलाज कर ले उस सोने से, और मर जाए तो उसके दफन कफन के काम आ जाए वो सोना। मार रहे हैं पर साथ में दया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बुराई नहीं है मन में, देखिए युद्ध चल रहा है, मार रहे हैं पर बुराई नहीं है मन में, यहां पर ना हमारा युद्ध चल रहा है ना हमसे किसी से जायदाद बांटनी है, तो भी हरे का बुरा सोचते हैं बैठकर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हर एक के जीवन में ऐसी घटनाएं होती हैं, किसी ने धोखा दिया होता है, किसी ने कुछ किया होता है, हम गुस्से को पालते हैं, अंदर ही अंदर पालते हैं, उसके बारे में सोचते हैं बुरा, पर उसका बुरा हो ना हो अपना तो हो ही जाएगा भाई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और जब तक दूसरे का बुरा सोचेंगे हमारा भला कैसे होगा, वाणी कहती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और दो पंक्तियां ये भी पढ़ ले एक बार। पर का बुरा न राखो चीत, तुमको दुख नहीं पाए मीत। पर का बुरा न राखो चीत, तुमको दुख नहीं पाए। पर का बुरा
बॉम्बे में एक संस्था है, एक कमाल की घटना है, प्रैक्टिकल घटना, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बॉम्बे एक संस्था है बॉम्बे में जो एक्यूप्रेशर से लोगों का इलाज करती है। जो उनकी मुखी है वो बता रही है, अभी अभी की घटना है। इसका लिंक है यूट्यूब के ऊपर, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। क्या बताती है वो मुखी जो कंसल्ट करती है पेशेंट्स को, और एक टीम है जो एक्यूप्रेशर करती है। लोगों का बहुत विश्वास है उसके ऊपर कि ये हाथ लगाएगी तो ठीक हो जाएगा। घर से बोलिए दान गुरदान। कहने लगे मेरे घर पे एक पत्रिका आई जिसमें लिखा हुआ था कि दूसरे के बुरा मत सोचो। घर से बोलिए दान गुरदान कि निंदा कितनी बुरी चीज है। बड़ी ध्यान से सुना, ये बहुत काम की चीज है। वाणी तो कहती है पर हम क्या है ना, कलयुगी जीव है, वाणी पे विश्वास कम प्रैक्टिकल पे ज्यादा करते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। होना तो ये चाहिए था, गुरु ने कह दिया बात खत्म। गुरबाणी समझाने के लिए, गुरबाणी पे विश्वास लाने के लिए दुनियावी बातें करनी पड़ती हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कहते हैं कि मेरे घर में पत्रिका है, मैंने उसे पढ़ा कि निंदा कितनी बुरी चीज है। किसी महापुरुष ने लिखा हुआ था कि अपने कर्मों की वजह से हमें दुख भोगना पड़ता है, अपने कर्मों की वजह से बीमारियां बहुत कुछ आता है, खुद को झेलना पड़ता है, पर जो निंदा करते हैं दूसरों की बीमारियां अपने सर पे लेते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जब अपने नहीं भुगतने जा रहे, दूसरे की निंदा करके दूसरे के पाप अपने सर पे क्यों लेते हो? निंदा इतनी बुरी चीज है। कहने लगे मैंने पढ़ा और रख दिया जैसे नॉर्मल पढ़ते हैं। सुबह चले गए अपने जहां पर लोग आते हैं लाइन लगाकर एक्यूप्रेशर कराने। कहले एक लेडीज आई, कहने लगी मुझे आपसे एक्यूप्रेशर कराना है। वो कहने लगे भाई मैं तो सिर्फ कंसल्टेंट करती हूँ, पहले करती थी एक्यूप्रेशर, अभी जो टीम है वो करेगी, मैं बता दूंगी उनको। कहने लगे नहीं, मेरा मेरे मन का भाव है कि आप करो, आपका हाथ लगने से मैं ठीक हो जाऊंगी। प्यार से बोलिए दान गुरु नानक। कहने लगी मैं मिडिल क्लास फैमिली से हूँ, मेरे घुटने काम नहीं कर रहे, इतनी ज्यादा तकलीफ है। डॉक्टर कहता है कि इलाज चालू कर दिया, डॉक्टर ने दवाई देनी शुरू की है और कहा है कि 2 महीने के अंदर अंदर ऑपरेशन कराना ही पड़ेगा, नहीं तो बेड पे ही रहोगी सारी जीवन।
चल नहीं पाओगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो उस पर तरस आ गया और वो कहने लगी, मैंने कहा ठीक है मैं कर देती हूँ एक्यूप्रेशर, अंदर चले गई। उसका कहना था कि जब हम वो पॉइंट्स दबाते हैं जहाँ पर बहुत ज़्यादा दर्द होता है, इसलिए बातों में लगाती है पेशेंट को, उसे बातें करनी शुरू की ऐसे ताकि उसका ध्यान बदल जाए पॉइंट्स दबाते वक्त। तो उसको पूछा, भाई कितने घंटे खड़े रह के काम करते हो? वो कहने लगी, 2-2.5 घंटे लगातार खड़े रहना पड़ता है किचन में, बच्चों के लिए टिफिन, घर वाले के लिए टिफिन। तो ये पूछती है कि भाई इतने देर नहीं खड़ा रहा करो, आधा एक घंटा करके आराम किया करो, फिर आधा घंटा करके। कहने लगी, ऐसा नहीं हो सकता। और कहते कहते उसने अपनी सांस की निंदा करनी शुरू कर दी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कि वो सांस कोई मदद करती नहीं, बैठी रहती है, सारा काम मुझे करना पड़ता है, ये वो सांस पुराण कहते शुरू कर दी उसने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सांस पुराण पता ही होगा लेडीज को, तो धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तो कहने लगी, मेरे अचानक मेरे मन में ख्याल आ गया कि कल ही मैंने पढ़ा है कि निंदा करने से दूसरे के दुख लेने पड़ते हैं अपने सर पर, और ये अपने सास की निंदा करते जा रही है। कल ही मैंने पढ़ा था आर्टिकल, आज मेरे सामने पेशेंट आ गया जो निंदा कर रहा है सास की। और मैं हैरान इस बात पे थी कि ये जवान है, इस उम्र में घुटने खराब नहीं होते। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये जवान है, इस उम्र में इसके घुटने खराब कैसे हो गए? ये तो एज के बाद एक फैक्टर आता है, चला नहीं जाता। तो कहे, मैंने उससे कहा, मैं तेरे इलाज, मेरे मन में आया कि मैं प्रैक्टिकल करके देखूं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो डॉक्टर के मन में आया कि मैं प्रैक्टिकल करके देखूं। कहने लगे, मैंने उससे कहा कि मैं तेरे पॉइंट्स तब दबाऊंगी एक्यूप्रेशर के अगर तू मेरी एक बात मानेगी। वो कहने लगी, क्या? कि सांस की निंदा नहीं करेगी तू। वो कहने लगी, ये हो ही नहीं सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेरा स्वभाव बन चुका है, अपनी बेटी आती है तो किचन में खाना बनाने आ जाती है, मेरे लिए सब्जी भी नहीं काटती, वो फिर शुरू हो गई। वो कहने लगी, अगर तू ऐसे ही करती रहेगी तो मेरी टीम तेरा एक्यूप्रेशर का पॉइंट दबाएगी, मैं नहीं जा रही हूँ। तो उसने पकड़ लिया, ठीक है मैं कंट्रोल करूंगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने, कंट्रोल नहीं, वादा करके जा तू 3-4 दिन, जब तक मैं तेरे कर रही हूँ तेरा इलाज, 3-4 दिन तक कम से कम तू निंदा नहीं करेगी सांस की। तो कहने लगी, ठीक है वादा करती हूँ नहीं करूंगी। कहने लगी, मैंने जो 4-5 पॉइंट्स दबाने थे दबा के उसे भेज दिया। 3-4 दिन के बाद मैंने उससे पूछा, कैसा है, तबीयत कैसी? कहने की, घुटने में तो ज्यादा फर्क नहीं पड़ा, मन बड़ा शांत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन बड़ा शांत है, बड़े सालों बाद मैं चैन की नींद सोई हूं, क्योंकि मैंने, तो उसने कहा, क्यों दिनचर्या में कोई अंतर डाला? कहने की, कोई अंतर नहीं डाला। कहने, सांस की निंदा, कहती यहां तक आती है निंदा, पर रोक देती हूं क्योंकि आपने कहा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मैं बुराई नहीं कर रही सांस की, ये बड़ी लंबी कथा है, मैं बस शॉर्ट में सुना रहा हूं आपको, मैं निंदा नहीं कर रही, निंदा नहीं की, चैन की नींद आई 4 दिन में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये डॉक्टर कहती 14 दिन तक इसने सांस की निंदा नहीं की। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 14 दिन तक मैं इसके एक्यूप्रेशर के पॉइंट दबाती रही, 14 दिन के बाद इसके डॉक्टर का इलाज भी चालू था, क्योंकि डॉक्टर ने कहा था कि ऑपरेशन होगा 2 महीने के अंदर अंदर। ये डॉक्टर के पास गई थी रिपोर्ट दिखाने, डॉक्टर कहते हैं रिपोर्ट्स में तो सब पॉजिटिव है कि ऑपरेशन कराना पड़ेगा, पर तुम जैसे चलकर आए हो लगता नहीं तुम्हें ऑपरेशन की जरूरत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तुम्हारे घुटने ठीक हो रहे हैं और तुम जहां से भी जो एक्यूप्रेशर कर रही हो वो कराती रहो वो ट्रीटमेंट, क्योंकि वो कामयाब हो रही है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये डॉक्टर कहती है, मैं हैरान हो गई मेरे सामने। कहने लगी, मैं ये बात दावे से कहती हूँ, मेरे पास आ जाओ, उसने फोन नंबर दिए हुए। कहती, ये फिर मैंने वहां का एक फिक्स नियम बना दिया है, अब ट्रीटमेंट जिसने करानी है पहले निंदा बंद करे। कहने लगी, हमारा रिजल्ट पहले 100 में से 10-12 पेशेंट ठीक होते थे, अब 100 में से 95% पेशेंट ठीक हो जाते हैं, वो बहुत जल्दी, सिर्फ बुरा सोचना बंद किया, निंदा बंद की, वही एक्वाप्रेशर है। सिर्फ किसी का बुरा सोचना बंद किया, निंदा करनी बंद की। उसने इतने एग्जाम्पल दिए हैं, लोगों को सामने खड़े करती है जिन्होंने ये किया है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वाणी तो कह रही है, पर का बुरा ना राखो चीत, तुमको दुख नहीं भाई मीत।
बीमारी तक ठीक हो रही है अगर हम किसी का बुरा नहीं सोचते, निंदा नहीं कर रहे, और क्या चाहिए यार जी। बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर का बुरा ना राखो चीत, तुमको दुख नहीं पाएंगे। पर का बुरा ना राखो चीत, तुमको दुख नहीं पाएंगे। तुमको दुख नहीं जी। एक बात बड़े ध्यान से समझना, ये हम जो बातें कर रहे हैं ना, जो चल रहा है, ये बहुत छोटी छोटी बातें कर रहे हैं, छोटा लेवल है ये, कि दूसरे का बुरा नहीं सोचना हमारे लिए बहुत बड़ा है, क्योंकि हमारे बस की बात नहीं। गुरु महाराज हमसे बहुत बड़ी एक्सपेक्टेशंस रखते हैं। हम तो यहाँ ये बात कर रहे हैं कि दूसरे का बुरा मत सोचो। गुरु साहब जी हमसे पता है क्या एक्सपेक्ट करते हैं, कि जो हमारा बुरा सोचता है, जो हमारा बुरा करता है, उसका भी भला करें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी की वाणी सारे इंटेलेक्चुअल जहां की सोच खत्म हो जाती है वहां से वो शुरू होती है। फरीदा बुरे दा भला कर, जो तेरा बुरा कर रहा है उसका भला कर, बताओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम तो जान से मार दे कोई बुरा करे तो। फरीद जी कह रहे हैं कि भला कर, वाणी में अंकित है, बुरे दा भला कर, गुस्सा मन ना हंडाए, हंडाए मन ना, मन में भी गुस्सा मत कर। हंडाना किसे कहते हैं, बोलते ना इस कपड़े को बहुत हंडा लिया, बहुत देर पहन लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मन में पालते हैं गुस्से को, मन में हंडाते रहते हैं, किसी ने बुरा कर दिया उसके बारे में बुरा सोचते रहते हैं। पाछा के तू अगर ये तू कर ले, वाणी कह रही है, फरीदा बुरेदा भला कर, गुस्सा मन ना हंडाए, अगर तू ये कर ले, देही रोग ना लग गई। फल देखिए वाणी कह रही है, तेरी देह में रोग नहीं लगेंगे, पल्ले सब किच पाए, तुझे जो चाहिए वो संसार में तुझे मिल जाएगा, जो तुझे चाहिए। पर ये काम कर ले, क्या, जो तेरा बुरा करे उसका भला कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी ये वचन किया करते थे, कहते थे बुरे नाल सब बुरी करन दे, माफ करन कई सियाने, बुरे के साथ सब बुरा करते हैं, कोई सियाने होते हैं जो माफ कर देते हैं, पर बुरे नाल फिर नेकी करनी, ये गुरु नानक जाने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो बुरा करे उसका भला, जो पत्थर मारे उसका भला सोच रहे, जिसने थूक फेंकी हजरत अली उसका भला सोच रहे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज तीज मार रहे हैं पर सोना लगा के मार रहे हैं, मारने आ रहा है वो पर उसके बारे में सोच रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु साहब जी हमसे ये एक्सपेक्ट करते हैं, वो लेवल पर तो हम पहुंच ही नहीं सकते मुझे नहीं लगता, पर कम से कम ये लेवल तो बना लें के पर का बुरा ना रखो चीत। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एमए की बात ना सही, फर्स्ट क्लास की बात तो बना लें, पहली क्लास में तो चढ़ जाएं, किसी का बुरा सोचना बंद करें। मन में आती है बुराई उसी वक्त अरदास पाछा बख्श लो, उसी वक्त नाम जपना शुरू, ये वाजगी बचा ले, ये नाम ही बचा सकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उसको खींचो मत, गुरु नानक पाशा के वचन लिखे हुए, हर एक अवगुण से छूटा जा सकता है, एक नुक्ते को अपना लो, जहां से मुड़ता है मोड़ लो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा के वचन है, जहां से मुड़ता है मोड़ लो। मुड़ता है मतलब क्या, समझो निंदा शुरू हो गई, ध्यान आ गया, निंदा नहीं करनी है, वहीं से रुक जाओ। आज 10 मिनट बाद रुके हैं, कल 5 मिनट बाद रुकेंगे, 1 मिनट बाद रुकेंगे, एक दिन आएगा मन में ख्याल आएगा, मुड़ जाएगा मन। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पर रुक जाए, शुरू करें। गुरु नानक पाशा के वचन है, जहां से मुड़ता है वहां से मोड़ लो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक दिन मोड़ इतना छोटा हो जाएगा कि मन में ख्याल भी आएगा उसी वक्त मन मुड़ जाएगा, क्योंकि एक्सपीरियंस हो गया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर का बुरा ना राखो चीत, तुमको दुख नहीं भाई मीत, तुमको दुख नहीं भाई मीत। पर का बुरा न राखो चीत,
सतगुर का सच शब्द कमाओ, फिर कर बैठे प्रभ अपना
पातशाही दसवीं कवियो बाच बेनती चौपाई अमरी करो हाथ दे रचा पूरन होए चित के इच्छा तब चरणन मन रहे हमारा अपना जान करो प्रत पारा हमरे दुष्ट सब है तुम कावो आप हाथ दे मोए बचाओ सुखी बसे मोरो परवारा सेवक सिख सब है कर तारा मोर अच्छा निज कर दे करिए सब पैरन को आज संगरिए पूरन होए हमारी आशा और भजन के रहे प्यासा तुम्हें छाड़ कोई और ना जाओ जो पर चाओ सो तुम ते पाओ सेवक सिख हमारे तारी है चुन चुन सत्र हमारे मारी है आप हाथ दे मुझे उभरी है अर्ध काल का त्रास नुवरी है पूजो सदा हमारे पछा तुझ जो करियो रचा राख लियो मोए राखन हार साहिब संत साहिब प्यारे दीन बांध दुष्टन के हंदा हो पुरी ततर दस कंता काल पाए ब्रह्मा बप तरा काल पाए सब जो अवतरा काल पाए कर विषण प्रगासा सकल काल का किया तमासा जमन काल जो की शिव कियो वेद राज ब्रह्मा जो थियो जमन काल सब लोक सवारा नमस्कार है ताए हमारा जमन काल सब जगत बनायो देव दैत जल छनि उपजायो आद अंत के अवतारा सोई गुरु समझो हमारा नमस्कार तिस ही को हमारी सकल प्रजा जिने आप सवार सेवकन को शिव गुण सुख दियो सतरन को पल मोहबत कियो कट कट के अंतर की जानत भले बुरे की पीर पछानत चीटी ते कुंजर अस्तोला सब पर कृपा दृष्ट कर भोला संतन दुख पाए ते दुखी सुख पाए साधन के सुखी एक एक की पीर पछान कट कट के पट पट की जान जब उदकर्ष करा कर तारा प्रजा तर्क तब दे अपारा जब अकर्ष करत कब सब जेते बदन श्रेष्ठ सब दार आप आपने मोजे उतार तुम सब ही ते रहत निरालम भेद भेद अरे आलम निरंकार निर्विकार निर्लंब आद अनिल अनाद असंभ ताका मूढ़ उचार तो भेदा को पेव न पाप भेदा ताको कर पान अनुमान महा मूढ़ कच भेद न जान महान देव को कह तु सदा शिव निरंकार का चिन्हत न पेव आप अपनी बुद्ध है जेती तो पिन पिन तो तेती तुमरा लखा न जाए पसारा सजा प्रथम संसारा एक रूप अनूप स्वरूपा रंग पयोरा वकई कोपा अंडज जेरज से तज कीनी कुछ खान बहो रच देने कहूं कुल राजा हव बैठा समट प्यो संक्रिय फैठा सगरी श्रेष्ठ दिखाए अचंभव आद जुगाद स्वरूप से अंबव अब रक्षा मेरी तुम करो करो दुष्ट जिते उठवती उत पाता सकल मलेश करो रण काता जे अस तुझ तव सरणी परे के दुष्ट दुख तो हव मरे पुरख जवन पग परे तिहारे इनके तुम संकट सब तारे जो कल को एक बार ते है आके काल निकटने है रक्षा होई ताए सब काला दुष्ट अरिष्ट करे तत्काला कृपा दृष्ट संजाय निहरो आके ताप तनक मोहर और ए तो सिद्ध कर्म सब होई दुष्ट छा छै सके न कोई एक बार जिन तुम्हें संभारा काल पास ते ताए जिन नर नाम ते हारो कहा दुष्ट लोक ते रहा खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट लोक ते ले ओ बचाई खड़ग केत में शरण तिहारी आप हाथ दे ले ओ बारी सर्व डोर मो सहाई दुष्ट दुख ते ले ओ बचाई
राम कली महला तीजा आनंद क्यों कार सतगुर प्रसाद आनंद पिया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुरु का पाया सहज से की मन वजियां बाधाया राग रतन परवार परियां शब्द गावन सारना अंगीकारो करे तेरा कार्य सब सवारना साचे साहिबा क्या नहीं कर तेरे घर तेरे सब कुछ है जिते सो पावे सच्चे सैल क्या नाई घर तेरे साचा नाम मेरा आधारो साचा नाम मेरा आधार सच नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाइया कर सान सुख मन आए वस्या जिन इच्छा सब पुजाइया साचा नाम सबागे सबद वाजे कला जी करतारियां पांच भूत वस कीते काल कंटक मारिया मन सुनो बड़ भागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रपाया उतरे सगल रसूरे ते पवि सतगुरु रया भरपूरे बिनवंद नानक गुरु चरण लागे वाजे अनह तुरे सलो पवन गुरु पाणी पिता चंगियां बुरियां आईया वाचे धर्म हजूर करमी आपो अपने जिनी नाम ध्याया जिनी वाहे गुरु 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 वाहे काल नानक ते मुख उजले खेती छोटे नाल बोलो वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह फतेह वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फतेह वाहे गुरु जी का खालसा।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। शिवजी सदा।
जय गुरु जी की।